दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये आज कटिंग किया है मैंने, तो अभी थोड़ा सा हेल्पर को चलाने दिया है। तो दोस्तों ये देखिए रास्ता जो दब रहा है, जितना मिट्टी डल रहा है उतना ही दब रहा है। ये नीचे देखिए, नीचे कहाँ तक चला गया है ये जगह। ये रास्ता पहले पूरा कंप्लीट हो चुका है, तो बारिश देने के बाद पूरा गिर गया है, पूरा दब गया है और नीचे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, ठीक है।